90% क्रिएटर ये ट्रिक यूज़ ही नहीं करते, जिससे उनकी वीडियो एकदम बोरिंग लगती है। जब भी कोई वीडियो देखते हो तो बूम या वो साउंड इफेक्ट आते हैं जो वीडियो को नेक्स्ट लेवल कर देते हैं। सबसे पहले बेसिक समझ लो, वीडियो में जो एक्स्ट्रा साउंड ऐड होते हैं, जो फील क्रिएट करते हैं, उन्हें ही साउंड इफेक्ट बोलते हैं। लेकिन सबसे मुद्दे की बात यह है कि ये आते कहाँ से हैं। सिंपल है, सबसे पहले गूगल ओपन करो और सर्च करो myinstant.com। सबसे पहले वाली वेबसाइट पे आओ, यहाँ पे तुमको बहुत सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। तुमको जो अपनी वीडियो के हिसाब से पसंद है उसको क्लिक करके डाउनलोड कर लो, फिर तुमको अपनी वीडियो में ऐड कर लेना है। इस तरीके से तुम्हारी वीडियो बहुत ही ज़्यादा हाईली इंगेजिंग हो जाएगी। यदि तुम्हें इस वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक चाहिए तो मुझे फॉलो करके कमेंट कर दो साउंड इफेक्ट, मैं तुम्हें पर्सनली DM कर दूंगा।